most of the parties, you know, when it comes up to the Congress also, the DMK, they have questioned the NEET itself. They said NEET hona hi nahi chahiye. Even your own ally, the DMK, has said this. It has gone to the court. And then there were allegations ki because you want the coaching mafia to survive, so you do not want a centralized examination. Then there was also an entire allegation, Abhishek, that was leveled saying ki this is a system that favors the rich. आपके पास पैसे हैं, आप बड़े बड़े कोचिंग इंस्टीट्यूट्स में जा सकते हैं, परहैप्स यू कैन बाय अ रैंक, एंड दिस इज एग्जैक्टली हाउ इट वर्क्स. सो यू नो अभिषेक, यू हैव हर्ड एवरी पैनलिस्ट ऑन द शो टुडे, वेदर इट इज द बीजेपी, वेदर इट इज द कांग्रेस और द आम आदमी पार्टी, आर यू सैटिस्फाइड अभिषेक? व्हाट विल यू डू? आप आगे क्या करेंगे, क्या सोच रहे हैं? As Badri sir said that we are talking as per our aspirations, कि हमें कॉलेज नहीं मिला इसलिए हम बोल रहे हैं कि रीनीट होना चाहिए. लेकिन आई हैव वन क्वेश्चन. देयर इज अ गर्ल फ्रॉम गुजरात जो कि बोर्ड्स में फेल हो जाती है, फिर वो गुजरात से बेलगावी जाती है और उसके 705 नंबर आ जाते हैं. चलो मैं मान लेता हूँ कि उसने बहुत पढ़ लिया एक महीने में इसलिए उसके 705 नंबर आ गए, लेकिन अब वो सप्लीमेंट्री में भी फेल हो जाती है. उसके पास ऐसी कौन सी शक्तियां थी कि वो एकदम से नीट वाले दिन उसके 705 नंबर आ गए और फिर अचानक से वो सब भूल गई और वो सप्लीमेंट्री में फेल हो गई. And if we look at the committee that has been formed by the government, let us assume ki agle saal paper leak proof hoga, full transparency hogi. But what about us? Hamara kya jinko college nahi mil raha? And one more thing, one of my friends, on 4 June the results were declared. One of my friends went to NTA office to give the application ki paper leak hua hai, तो आप कुछ इस पे एक्शन लीजिए. तो उसने वहां पे जाके बोला कि एक लड़की है गुजरात की जिसके जो कि बोर्ड्स में फेल हो गई थी और उसके 715 नंबर आ गए. तो वहां पे एनटीए ऑफिसर ने उसको क्लियर करके बोला कि उसके 715 नहीं है, 705 नंबर है. हाउ डिड ही नो दैट शी स्कोर्ड 705 मार्क्स सो क्लियरली? दैट्स माय क्वेश्चन. राधिका, राधिका, इट्स अ पॉइंटेड क्वेश्चन. वुड यू वांट टू रिस्पॉन्ड टू अभिषेक? First, I would like to clarify what you had said, and I am hoping and expecting that you would not interrupt, because I do not interrupt anyone, and I'm hoping that you will not interrupt when I'm speaking. Go on. Deepti ji, you said that our Honorable Health Minister has accepted that seats are being sold for 88 crore. Please ask your, the people who had played your system, who had played the bite of our Honorable Health Minister, what he clearly said, and I will repeat because you misquoted him. He said, जब मैं नीट लेकर आ रहा था तब हालत ऐसी थी कि 8-8 crore की सीट बिक रही थी. और अभी हालत ऐसी थी. अभी राधिका, क्या रेट है? No, this is very important. No, this is very important because you are misquoting the health minister. No, I'm not. And I exactly said this. You did. That he said जब मैं नीट ला रहे थे ये रेट था. And radiology का 12 crore का रेट था. अब सोचिए अगर हेल्थ मिनिस्टर को ये पार्लियामेंट में खड़े होकर बताना पड़े तो isn't this a failure of our education system, राधिका? It's a serious question. You cannot continuously speak. You cannot continuously talk over me, and you cannot misquote the health minister of the country. Neither can you. Neither can you not look at the facts, Radhika. Is this the kind of time now to misquote the health minister? Neither can you not look at the facts. Exactly what I said. No, this is not exactly what you said. This is exactly what I said. You can go on, please. The health minister said no. You can please rewind and hear. And this is what he just said today. You misquoted him. He said कि जब मैं नीट लेकर आ रहा था तब ऐसे हालात थे कि एक बिल्कुल तो अभी अभी आप पूरी पूरी उनकी बात सुनी हालात थे और उन्होंने ये बताया कि नीट और सब लाने से पहले और नीट आने के बाद कैसे हालात बदले. प्लीज डोंट मिसकोट द हेल्थ मिनिस्टर, इट डज नॉट सूट यू. वी विल प्ले आउट द बाइट, वी विल प्ले आउट द बाइट. नो वन नीड्स टू कोट मिसकोट. प्लीज प्ले आउट द बाइट. वी विल बट आई रिक्वेस्ट यू टू प्लीज रिस्पॉन्ड टू अभिषेक बिकॉज़ क्लियरली हिज वॉइस इज गेटिंग लॉस्ट इन दिस political no, din right not. Now if you misquote the health minister, we will play out exactly what JP Nadda ji has said, Radhika. Yes, but before do. That please respond to what Abhishek has said, what you said. And coming back to this, we yes. all know that the welcome, and I hope before this debate ends you will play out what Nadda ji said. We and will, what you will absolutely said. It's a promise. Yes Now coming back to the entire thing, we all know why the opposition is opposing NEET, only to prevent their corrupt, to protect their corrupt practices. And they have been doing corruption from time immemorial. Congress and its allies have always thrived on deceit and dishonesty, and we've seen that happening, which is why NEET was brought in. Yes, there may be some issues, and yes, there are discrepancies, and there are problems in NEET. And we are going to sort them out. A new system has come into place, and where they are false, they will be sorted out. We're not just going to put mere plugs and let go of everything. We are going down to the root cause of the entire problem.
so that we can actually heal everything by just putting in plugs ki yahan pe problem thi and forget about it. That's not what we are going to do. We are going to reach the root cause of this problem, we reach the root cause of the situation and sort it out from there so that our students do not have to face anything in the future. But having said that, the court has also said the same thing that our honorable education minister has been saying from day one, that it is not something which is widespread. And as far as was said over here by a student over here, I'm again saying it, I understand. Aapka kya dard hai, kya dukh hai, agar main exam de rahi hoti aur mere saath aisa hota to mujhe bhi aisa lagta. ये लाजमी है और ये सवाल किससे पूछे? बट देखिए आप सब लोग सवाल पूछने का हक है, कोई जवाब तो देगा ना, आप लोगों की सरकार है तो जवाब आप ही देंगे. सवाल पूछे इसीलिए हमारे ऑनरेबल हेल्थ एजुकेशन मिनिस्टर हेल्थ मिनिस्टर रोज जवाब दे रहे हैं. सवाल पूछेगा इसलिए केस सुप्रीम कोर्ट गया. अगर सवाल पूछने का हक नहीं होता और कोई जवाब नहीं दे रहा होता तो के ऊपर जो सवाल खड़े किए हैं उसको लेकर आप लोग क्या करेंगे? तभी हमने सारे अधिकारियों को बदला. हम कांग्रेस पार्टी या उसकी अलायंस इंडिया अलायंस की नहीं है कि चुपचाप बैठ जाते और बोलते हैं कि कुछ स्कैम नहीं हुआ. हम तो कह रहे हैं, हमने तुरंत सबको बदला, हमने हेड को बदला, नई हेड आई है, हम हर चीज कर रहे हैं. मुझे बता सकती है कि एनटीए में कितने लोगों को सैक किया है आपने? एनटीए में कितने लोगों को सैक किया गया है? वी हैव चेंज द हेड ऑफ एनटीए, हैव वी नॉट? हैज एनीवन बीन सैक्ड? Has anyone been sacked? Anyone being named in the FIR? We changed the head immediately. We changed the head, and now as proceedings are going to go further, we are not in a kangaroo court. कि ऐसे आया और हर चीज कर दी. हर जने की जितनी जहां जहां जिम्मेदारी मिलेगी, they will be taken to task. No one will be spared. Not one person will be spared. This is a zero tolerance against corruption and malpractice government. The in the NDA government led by Shri Narendra Modi ji does not spare anyone. And I assure you with utmost responsibility over here, we will not spare anyone. We will take the right legal route. Everybody has their rights and they will go through the legal process. If anyone is involved, they will not be spared. They have been removed. Okay. Till the time the investigation is on. You know, investigation is going Radhika, on. Radhika, one moment. I have heard this. I just want to recollect. What was the BJP saying when there were multiple paper leaks under Ashok Gehlot in Rajasthan? Aap kehti thi istifa dijiye. He is the reason why there are paper leaks happening. Yaad hai na aapko? Because, haan, aur aapko ye bhi yaad hoga ki Ashok Gehlot ho ya Bhupesh Baghel ho, jinke yahan pe itna bada paper leak hua, scam hua, aur unhi ke system ke ek aadmi ke char log parivar ke select hue the. Yaad hai na aapko CGPSC ka abhi hua tha, chunav ke pehle hi. Haan. Dekhiye, aap jab jaanch hi nahi karenge. क्या कहा था? नहीं नहीं राधिका, सुनिए आपने, क्योंकि इसको पॉलिटिकल ही बना दिया है, आपने इसको पॉलिटिकल बना दिया है कि कांग्रेस से सवाल पूछे, भाजपा से सवाल मत पूछे, कांग्रेस कहेगी भाजपा से पूछिए, हमसे मत पूछिए. अभिषेक, अभिषेक, क्या आपको अपने किसी भी सवाल का जवाब मिला है आज डिबेट में? अभिषेक, नो मैम, नॉट येट. हम सब एक दूसरे को ब्लेम करे जा रहे हैं, हमारे बारे में तो कोई सोच ही नहीं रहा है, ना कोई बात कर रहा है. मैम, मैं मान लेता हूँ कि आपने कमेटी बना ली, अगले साल पेपर लीक प्रूफ होगा, आप लोग अगले साल तक सब कुछ ठीक कर दोगे, लेकिन हमारा क्या? अब 650 वाले स्टूडेंट्स, 640, 650, 660 नंबर बहुत अच्छे नंबर होते हैं, अगर इन पे भी कॉलेज नहीं मिलेगा तो फिर डिजर्विंग स्टूडेंट्स का क्या होगा? मैम, आप कह रहे हो कि एनटीए के डीजी को हटाया गया, जब 7 साल में पेपर कोई लीक ही नहीं हुआ तो एनटीए के चीफ को हटाया ही क्यों गया? दिस इज द क्वेश्चन. राधिका, आप जल्दी से 5 सेकंड में जवाब देंगे, फिर मुझे जेपी नड्डा जी का रिएक्शन भी चलाना है. देखिए, हम नहीं कह रहे, हम बता रहे हैं कि 2 जगह पे पेपर लीक हुआ और जो डिस्क्रिपेंसीज आ रही हैं उसके चलते हमने उनको हटाया. हम एक्सेप्ट कर रहे हैं कि एनटीए में कुछ इश्यूज हैं जिनको सॉर्ट आउट करने की, जिनको दुरुस्त करने की जरूरत है. रही बात, हम आपकी बात सुन रहे हैं. मैं फिर ये बोलूंगी, जो आपके साथ हो रहा है और जिस पोजीशन में आप हैं, आपको भी अपना आने वाला फ्यूचर बहुत ब्लीक लग रहा होगा. ये नॉर्मल है किसी के लिए जो इस चीज से गो थ्रू कर रहा है. और ना हम एज अ पर्सन हु इज नॉट गिविंग दैट एग्जाम, मैं वो बात नहीं समझ सकती, ना भी यहाँ पे कोई और बैठा हुआ जो आपकी इस समय तकलीफ है, वो आप ही ज्यादा हमसे समझ सकते हैं. लेकिन हम हर मुमकिन कोशिश कर रहे हैं, हम जो कोर्ट कह रहा है उस हिसाब से जा रहे हैं, ताकि आपको ये ना लगे कि हम अपना कोई भी चीज आपके ऊपर थोप रहे हैं. कल को ये डिसीजन अगर हम कहते तो कहा जाता कि गवर्नमेंट का ये डिसीजन है. इसीलिए हमने ये लगातार कहा कि सुप्रीम कोर्ट का जो डिसीजन रहेगा वो उस पर हम बाध्य रहेंगे. और जैसा सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन रहा, हमने उस पर टके रहे. तो आपको किसी का तो डिसीजन मानना पड़ेगा. गवर्नमेंट अपना डिसीजन नहीं दे रही, सुप्रीम कोर्ट इज द हाईएस्ट बॉडी और उनका डिसीजन पे हम जा रहे हैं. ऑल राइट. पर अभिषेक, टाइम्स ना लगातार ये स्टोरी ट्रैक करेगा. कमेटी बनी है, लेकिन कमेटी क्या करती है? अभिषेक, इतना आपको प्रॉमिस कर सकते हैं कि आपको इस चैनल पे एक वॉइस जरूर मिलेगी.
आप आकर सबसे सवाल पूछिएगा और फिर डिसाइड करिएगा कि आगे क्या करना है. आई एम थैंकिंग राधिका एंड ऑल जेंटलमैन एंड स्पेशली अभिषेक फॉर जॉइनिंग अस. एंड आई ऑल्सो वॉन्ट टू क्विकली प्ले आउट वॉट जेपी नड्डा जी हैज सेड अर्लियर इन द पार्लियामेंट. दैट्स अ प्रॉमिस राधिका वी मेड टू यू. सो दिस इज वॉट ही सेड. मेडिकल एजुकेशन एक बिजनेस का अड्डा बन गया था. मुझे बड़े दुख के साथ बोलना पड़ता है कि जब मैं स्वास्थ्य मंत्री था और नीट ला रहा था उस समय चर्चा इस बात की होती थी. सभापति जी आप आश्चर्य करेंगे, पोस्ट ग्रेजुएट की एक सीट 8-8 करोड़ में बिकती थी. कोई मेरी बात को झुटला के इस हाउस में बता दे कि मैं गलत बोल रहा हूं. 8-8 करोड़. और अगर रेडियोलॉजी जैसे डिपार्टमेंट में और डिसिप्लिन में अगर आपने जाना हो तो वह 12-13 करोड़ जाती थी. इट हैज बिकम ए ओपन बिजनेस. इट वॉज हैड बिकम ओपन बिजनेस. मेरी बात सुन ले. मैं ऐसे ही थोड़ी ना बोल रहा हूं. मैं कुछ तथ्यों के आधार पर बोल रहा हूं. इट हैड बिकम एन ओपन बिजनेस. और बच्चों का क्या हाल होता था. आज हम सब लोग बच्चों के रहनुमा हैं और रहना चाहिए और बोलना चाहिए. माँ बाप के साथ एक एग्जाम देने के लिए भुवनेश्वर जाते थे, एक एग्जाम देने के लिए वो चेन्नई जाते थे, एक एग्जाम देने के लिए वो तिरुवनंतपुरम जाते थे, एक एग्जाम देने के लिए वो मुंबई जाते थे. कहाँ कहाँ वो चक्कर नहीं लगाते थे.